अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ सैफुर रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। अच्छा, आज का जो हमारा टॉपिक है वो कफ पे है, यानी खांसी पे है। और आज की वीडियो में आपको डिटेल से बताऊंगा कि इसका ट्रीटमेंट हमने कैसे करना है। अच्छा, जैसे ही वेदर चेंज होता है या मौसम चेंज होता है जब, तो बहुत सारे लोगों में आपने देखा होगा या तो खांसी स्टार्ट हो जाती है या फिर उनके गले ख़राब हो जाते हैं, कोल्ड हो जाता है, या फिर इसके अलावा फ्लू में लोग जो है वो मुब्तला हो जाते हैं। सो इसका एक ट्रीटमेंट है और नेचुरल ट्रीटमेंट है। मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी रेमेडी जो आपने घर में तैयार करनी है। और ये रेमेडी, इस रेमेडी की जो ख़ास बात है वो ये है कि ये फ्लू का, कफ का और गले की ख़राबी का नेचुरल ट्रीटमेंट है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि आपने इसको बनाना कैसे है और आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है। साथ ही साथ मैं आपको सारे इंग्रेडिएंट्स बताऊंगा कि इस रेमेडी में कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स शामिल होंगे और उन इंग्रेडिएंट्स की जो हमने क्वांटिटी रखनी है वो कितनी रखनी है और इसका इस्तेमाल हमने कौन सा टाइम करना है। और ये रेमेडी आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स देने जा रही है। अगर आपको पुरानी खांसी भी है तो जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे कुछ दिन ही, तो आपको रिजल्ट्स मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। जो रिजल्ट्स आपको सिरप से भी नहीं मिल रहे होते, जो रिजल्ट्स आपको मेडिसिन से भी या तरह तरह की मेडिसिन जो आप इस्तेमाल करते हैं, उल्टा वो फ़ायदा देने के नुकसान भी कई बार हमें दे जाती हैं। सो ये नेचुरल ट्रीटमेंट है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आप इसे इजीली घर में तैयार भी कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन हासिल हो सके। जब भी कोई चीज़ हमारे लंग्स में जाती है, फॉर एग्जांपल वायरस, बैक्टीरिया या फिर डस्ट या पोलन या कोई भी चीज़ हमारी जब बॉडी के अंदर एंटर होती है, तो इसके लिए हम खांसते हैं या हमें खांसी आती है या हम खांसी करते हैं ताकि वो हमारी बॉडी से निकले। सो ये तो एक नेचुरल सिस्टम है और ये एक हिफाजती निज़ाम है हमारी बॉडी के लिए। बट अगर खांसी बढ़ जाती है तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। सो जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, रेमेडी में जितनी भी चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो आपके किचन में भी इजीली अवेलेबल हो सकती हैं। सो इन पे आपको बताऊंगा कि आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है। पहली जो चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी के अंदर वो है जी हनी। और हनी जो है ये सदियों से खांसी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके रिजल्ट्स भी बहुत बेहतर हैं। हनी जो है हमारे गले को भी साफ़ करता है, खांसी को भी कम करने में मदद करता है। इसके अलावा जो है इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि हमारे गले की सोजिश को भी कम करते हैं। और बच्चों में भी आप इसका इस्तेमाल करवा सकते हैं। अगर आपके बच्चों को खांसी है तो उसमें आप बच्चों को इस्तेमाल करवाएं हनी। इसका जो असर देखा गया है वो मेडिसिन के बराबर ही देखा गया है, यानी जो सिरप होता है कफ कम करने वाला सिरप, उसके बराबर इसका असर देखा गया। और ये साइंस से भी साबित शुदा है कि खांसी के लिए जो है वो हनी बहुत बेस्ट है। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो दूसरी जो चीज़ है वो हमने इस्तेमाल करनी है इसमें अदरक। अदरक का इस्तेमाल आपने इसलिए करना है, एक तो अदरक का जब आप इस्तेमाल करते हैं तो हमारी जो इम्यूनिटी होती है वो स्ट्रांग हो जाती है, हमारी इम्यूनिटी बढ़ जाती है। इसके अलावा इसमें कुछ एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो कि वायरस को, बैक्टीरिया को किल करने में मदद करती हैं। अदरक भी सदियों से जो है ये ज़ुकाम के लिए, बुखार के लिए और फ्लू के लिए ये इस्तेमाल होता हुआ आ रहा है। आप जब बीमार होते हैं या फ्लू होता है या कफ होती है तो अगर कोई भी मेडिसिन असर नहीं कर रही लेकिन वहाँ पे अदरक का इस्तेमाल करें। वो तीसरी जो चीज़ हम इस रेमेडी में इस्तेमाल करेंगे वो है टर्मरिक यानी हल्दी। और हल्दी का इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं कि इसके अंदर जो करक्यूमिन कंपाउंड होता है इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और ये भी सोजिश को कम करने में मदद करता है। ना सिर्फ सोजिश को कम करने में मदद करता है बल्कि हमारी बॉडी के अंदर जितने भी जर्म पैदा होते हैं, कोल्ड के, कफ के या फिर फ्लू के, इनको मारने में भी हेल्प करता है। इसके साथ साथ ये हमारी सांस में होने वाली, सांस की नाली में होने वाली जो सोजिश होती है उसको भी कम करती है और जिसकी वजह से हम फिर सांस जो है वो आसानी से ले सकते हैं। इसके अलावा चौथी जो चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी के अंदर वो है दालचीनी। और दालचीनी का इस्तेमाल जो है एज अ पेन किलर भी किया जाता है और इसके अंदर जो है वो दर्द कम करने वाली खसूसियात भी पाई जाती हैं। पाँचवीं जो चीज़ हम इसमें इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी के अंदर वो है काली मिर्च। और इसमें एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज़ हैं, ये भी कोल्ड के, कफ के अलामात को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा छठी या 6 नंबर पे जो चीज़ आ जाती है वो है बड़ी इलायची के बीज का पाउडर। ये कफ के लिए इंतहाई मुफीद है। इसके इस्तेमाल से जो है हमारा बलगम बाहर निकल जाता है क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी हैं। इसके अलावा ये कोल्ड कफ के अलामात को भी कम करती है। और 7वें नंबर पे जो चीज़ हमारे पास आ जाती है वो है मलाठी का इस्तेमाल। मलाठी का इस्तेमाल हम
रेमेडी में ज़रूर करेंगे, क्योंकि इसके बहुत सारी मेडिसिन में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे जो खांसी को कम करने वाले सिरप्स होते हैं उनमें भी मुलट्ठी का इस्तेमाल किया जाता है। ये भी कोल्ड और कफ़ के अलामात को कम करती है और सोजिश को ख़त्म करने में हमारी मदद करती है। ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ये हमारे गले को साफ़ करते हैं, खांसी को कम करते हैं और हमारे जो अंदर बलगम होता है उस बलगम को बाहर निकाल देते हैं, जिसकी वजह से हमारी सांस की नाली साफ़ होती है। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको अमेजिंग रिजल्ट्स देते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने ये रेमेडी घर में कैसे तैयार करनी है, चीज़ों की क्वांटिटी कितनी रखनी है और फिर इसका इस्तेमाल आपने कैसे करना है। गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने ये रेमेडी तैयार जो है वो कैसे करनी है। सबसे पहले आपने एक जो कप है वो लेना है हनी का, खालिस शहद आपने लेना है। इसके साथ ही आपने 2 बड़े चम्मच अदरक के लेने, अदरक का पाउडर आप इस्तेमाल करेंगे इसमें। साथ ही आपने 1 टेबल स्पून जो है वो दालचीनी का पाउडर लेना है। साथ में बड़ी इलायची के जो बीज हैं इसका पाउडर आपने 1 टीस्पून लेना है और हाफ़ टी स्पून आपने काली मिर्च लेनी है। इसके बाद आप लेंगे जी जो आपको मुलट्ठी बताई थी, मुलट्ठी के पाउडर का 1 चम्मच आप लेंगे और साथ ही आप जो है 1/4 टीस्पून आप लौंग का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं इनको आपने मिक्स कर लेना है एक बाउल में या एक बर्तन में। अच्छी तरह इसको मिक्स कर लें, पाउडर फॉर्म में होनी चाहिए ये। और साथ ही फिर इसमें हनी को आप ऐड करते जाएं। इतना ऐड करें कि ये थोड़ा सा लाइट सा पेस्ट आपका बन जाए, इतना गाढ़ा भी ना हो। अगर ज़्यादा गाढ़ा हो गया तो उसमें साथ ही आप हनी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ साथ आप इसको हिलाते जाएं हनी डाल के, और जहाँ पे ये लाइट हो थोड़ा पेस्ट तो वहाँ पे फिर इसको रख दें और आप इसका इस्तेमाल स्टार्ट कर दें। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसका इस्तेमाल करना कैसे है। तो आपने दिन में जो है 3 दफ़ा नीम गर्म पानी के साथ हाफ़ टी स्पून जो है इसकी इस्तेमाल करनी है। और इसकी मकदार इस्तेमाल करने में कम ही रखें, 3 दफ़ा से ज़्यादा इसका इस्तेमाल ना करें। 3 दफ़ा दिन में इसका इस्तेमाल करें विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट। ये आपकी कफ़ को भी कम करेगा, ये आपके गले को भी ठीक करेगा, आपके गले की सोजिश को भी ख़त्म करेगा और ना सिर्फ कोल्ड का फ्लू को कम करेगा, बल्कि इसके साथ साथ ये जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं ये आपकी बॉडी को, हमारी बॉडी को और भी बहुत सारे फ़ायदे प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ अपने होस्ट सैफ और अमान को दीजिए इजाज़त। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। थैंक यू। अल्लाह निगहबान।